उठाई। तो गाइस आज हम करने वाले हैं व्यू साइकिल की अनबॉक्सिंग और यहाँ पे लिखा भी है भाई व्यू तो अब हमने यहाँ से टॉप लेना पहले एकदम व्यू के हमने बोला था ना पिछली इसमें ब्लैक फिल्टर वाली वीडियो में कि कल हमारी व्यू का भी हमने वो वादा किया। इसी बात पे सब्सक्राइब करो कार्ड दो एक व्यू के ओए नंबर 1 कंपनी है भाई साइकिल की है। गाइस इस साइकिल की नंबर 1 कंपनी है लिखी है जैसे भाई व्यू केटीएम ड्यूक है भाई यार निकला भाई मजा आएगा ना असली मजा तो अब आएगा भाई। अब मैं लाता हूँ चाकू तो क्या करेंगे अब निकली साइकिल अब गाइस आप जैसा कि देख सकते हैं साइकिल टायर क्या अच्छा ये काला रंग उठ रही है अब साइकिल हमारी साइकिल अब उठाना है इतनी भारी है ना भाई सब्सक्राइब टायर आप देखो और इधर है इसका ब्रेक निकली हमारी भाई सस्पेंशन भी है ये आप देख सकते हैं स्टैंड यहाँ पे स्टैंड पे खड़े कर सकते हैं। ओह वाओ टिकटॉक ठीक है भाई छोड़ो इसको तब तक और आप ये देख सकते हैं कोई भी पंचर है हमने पिछली वीडियो में जब हमने वो काम था ना हमको हाँ पंचर है तो गाइस यहाँ पे सस्पेंशन भी लगा हुआ है। सस्पेंशन भी है अब यहाँ से काट लेना इसको की मजा आ गया मजा ये है अकील तो अब यहाँ पे हमने इसको निकला यहाँ पे इसका पीछे का ये और यहाँ पे इसके साथ वो पहले ही दे के रखी बोतल दे दिए इसके साथ ये देख सकते हैं बोतल बम पे रखना अब हम इसको अकील तो गाइस यहाँ पे ये भी है अब हम इसको वीडियो में हम भी आएंगे आप भी अपलोड करोगे तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे बोतल भी स्टैंड इसमें ही बैठा है तो यहाँ पे दे दिया है जिससे कि हम पूरी साइकिल का ये दिखा पता नहीं से नोट है। तो